आज हम आपको बता रहे हैं कि किस देश में रेलवे के रूट कितने प्रतिशत इलेक्ट्रिफिकेशन हुए हैं। इसमें भारत और हमारे पड़ोसी देश कहाँ हैं? सबसे पहले है स्विट्जरलैंड। इनके रेलवे रूट 100% इलेक्ट्रिफिकेशन है। इसके बाद है हमारा प्यारा देश भारत। हमारे यहाँ 90% रेलवे रूट इलेक्ट्रिफिकेशन से कवर हैं। वहीं जापान में 75% और चीन में 68% की दर से रेलवे रूट इलेक्ट्रिफिकेशन है। आपको शायद हैरानी होगी, लेकिन यूएसए अमेरिका में रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन सिर्फ 1% है। और अब बात करते हैं हमारे पड़ोसी देश फटेहाल पाकिस्तान की। वहाँ की रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन परसेंटेज है 0, जहाँ पर आज तक कोई भी रूट बिजली से कवर नहीं हुआ है। यहाँ आज भी रेल कोयले और डीजल से चलती है।